कार्तिक की कहानियाँ। बृहस्पतिवार की कथा। दो भाई बहन थे। बहन बृहस्पतिवार के व्रत रखा करती थी। बृहस्पति महाराज आते, 4 लड्डू और चांदी का कटोरा देकर चले जाते। बहन लड्डू खा लेती और कटोरा कोठरी में धर देती। एक दिन उसकी भाभी ने कोठरी खोल के देखी तो कोठरी में कटोरों की जगमग हो रही है। उसने पड़ोसन से कहा, मेरी ननद चांदी के कटोरे कहाँ से लाई? कोठरी में जगमग हो रही है। पड़ोसन बोली, अपने आदमी से पूछना। भाभी बोली, मेरा आदमी तो मेरी बात सुनता ही नहीं। पड़ोसन बोली कि दाल का चमचा भात में और भात का चमचा दाल में डाल दियो। दूसरे दिन भाभी ने दाल का चमचा भात में और भात का चमचा दाल में डाल दिया। लड़की का भाई बोला, तू पागल हो रही है? भाभी बोली, पागल मैं ना हो रही, तुम्हारी बहन हो रही है। पता नहीं कहाँ से चांदी के कटोरे लाकर कोठरी में भर रखे हैं। पूरी कोठरी में जगमग हो रही है, इसे घर से निकाल दो। भाई जाकर अपनी बहन से बोला, जीजी मामा के चलें? बहन जानती थी कैसे मामा के जाना है। बहन बोली, भाई जहाँ केले का पेड़ हो, मंदिर हो, उतार दियो। भाई ने भी हाँ कर दी। रास्ते में जंगल में से जा रहे थे, एक मंदिर और केले के पेड़ मिला, उसे उतार दिया। बृहस्पतिवार का दिन था। लड़की ने केले की पूजा करी और बृहस्पतिवार की कहानी सुनी। बृहस्पति महाराज आए और चांदी के कटोरे में 4 लड्डू देकर जाने लगे। भाई छिप कर देख रहा था। उसने दौड़कर बृहस्पति महाराज के पैर पकड़ लिए। बृहस्पति महाराज बोले, छोड़ पापी मेरे पैर, यह तो सत के व्रत करती है। चांदी का कटोरा मैं ही दे के जाता हूँ, तू इसे कलंक लगा रहा है। भाई बहन को लेकर वापस आ गया। भाभी दरवाजे पर खड़ी देख रही थी। बोली, तू उसको फिर लेकर आ गया? भाई बोला, मेरी बहन को कुछ मत कहियो, ये बृहस्पति के व्रत करती है, वही इसको चांदी का कटोरा देकर जाते हैं। भाभी ने सोचा कि मैं भी देखूंगी इसके बृहस्पति महाराज को कैसे व्रत करती है, तो वे और चांदी का कटोरा कैसे देकर जाते हैं। तो वो जाकर अपने पड़ोसन को बुलाई, सब अपने अपने बच्चों को लेकर आना, मेरी नंद बृहस्पति के व्रत करती है, सबको 4-4 लड्डू और चांदी का कटोरा मिलेगा। बहन ने यह बात सुनी तो एक टांग पर खड़ी होकर बोली, हे बृहस्पति महाराज, मेरी लाज रखना। 3 बार कहा। बृहस्पति महाराज आए और सबको 4-4 लड्डू और चांदी का कटोरा देकर चले गए। हे बृहस्पति महाराज, जैसे उस लड़की की लाज रखी, कहने सुनने वाले सबकी रखना। जय जय श्री हरि।